हेलो एंड वेलकम टू नौकरी स्टडी। स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल नौकरी स्टडी में। तो कैंडिडेट्स शॉर्टलिस्टेड फॉर कंप्यूटर बेस्ड टाइपिंग स्किल टेस्ट CBTST की नोटिस आ गई है। और सेकंड स्टेज कंप्यूटर टेस्ट जो है 12 जून 2020 से लेकर के 17 जून तक हुआ था और अब रिजल्ट भी 18 जुलाई को आ गया है। और CBTST जो है फॉर पे लेवल 5.2 इन CBT2 इज टेंटेटिवली शेड्यूल्ड टू बी हेल्ड फ्रॉम 12 अगस्त 2022 सब्जेक्ट टू द प्रिवेलिंग कंडीशंस। और जिनको एक्सरसाइज करना है, टाइपिंग लैंग्वेज को बदलना है, आप अपने ऑनलाइन कर सकते हैं। टाइपिंग विल भी इंग्लिश हिंदी आप कर सकते हैं। कैंडिडेट आर एडवाइज टू चूज द लैंग्वेज ऑप्शन केयरफुली। ऑप्शन वंस एक्सरसाइज कैन नॉट बी चेंज। एक बार जो आप चेंज कर देंगे फिर से चेंज नहीं कर सकते हैं। और चेंज करने का जो लिंक है 25 जुलाई को आ जाएगा अप टू 18 आवर्स। वली ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना है आपको इन सभी नोटिस के लिए।